क्योंकि हर फिल्म, हर टेलीविजन शो, घर में बस यही चीजें देखी जा रही हैं। अगर आप गुस्से में हैं तो आपको चिल्लाना होगा, आपको दरवाजा पीटना होगा, और कोई इंसान न मिले तो कम से कम किसी चीज को पंच करो और तोड़ दो। ये चीज आम होती जा रही है। सभी सोचने लगे हैं कि अपनी भावनाएं संभालने का यही तरीका है। तो उदाहरण स्थापित हो रहे हैं। लोगों को लगने लगा है कि भावनाएं ऐसे ही संभाली जाती हैं। नहीं, अगर आपकी भावनाएं कंट्रोल से बाहर हो रही हैं तो चुपचाप रहें, आंखें बंद करके बस एक जगह बैठ जाएं। हाँ, ये है अपनी भावनाओं को संभालने का सही तरीका। जब भावना कंट्रोल से बाहर होने लगे तो बस अपना मुंह बंद करें, आंखें बंद करें और एक जगह बैठ जाएं। बाकी दुनिया को न बिगाड़ें।